तो हेलो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास ओला S1 एयर है जिसकी बैटरी डीप डिस्चार्ज हो गई थी। इसको हमने लगा दिया चार्जिंग पे। बैटरी रिपेयर हो चुकी है इसकी, 100% चार्जिंग होने वाली है। 34% हो चुकी है इसकी, 100% हो जाएगी रात को 8 बजे तक। तो ऐसा इसमें शो कर रहा है डिस्प्ले में। अगर आप लोगों को भी कोई भी अपनी ओला की बैटरी वगैरह रिपेयर करानी है या कोई पार्ट्स वगैरह चाहिए, बैटरी का BMS वगैरह कुछ भी चाहिए, तो हमारे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हम सभी तरह की बैटरीज वगैरह रिपेयर कर सकते हैं। ये हमारे पास ओला वगैरह खड़ी हैं 4-5, और यहाँ पे ये ओकिनावा की, हीरो इलेक्ट्रिक की बहुत सारी लिथियम आयन बैटरीज़ हैं, और ये हमारे पास है ओला की बैटरी।